ऑर्किड मैंटिस। फूल जैसा दिखता है। क्या आप जानते हो एक ऐसा कीट भी है जो स्वाभाविक रूप से फूल की तरह दिखता है और अपने शिकार को बेवकूफ बना देता है? ये है ऑर्किड मैंटिस, दक्षिण पूर्व एशिया का एक मास्टर ऑफ डिस्गाइज। इसका शरीर और पैर पंखुड़ी के आकार और चमकीले रंगों में होते हैं जो कीड़ों को आकर्षित करते हैं। जैसे असली फूल हो, ऑर्किड मैंटिस ज्यादातर छोटे कीड़ों और परागणकों पर फीड करता है और अपनी छलावरण कौशल की वजह से शिकारियों से भी बच जाता है। धी कीट प्रकृति का अंतिम धोखेबाज कलाकार है। जितना खूबसूरत लगता है उतना ही घातक है शिकार के लिए। इसका धीमा और सुंदर आंदोलन और फूल जैसा स्वरूप हमें याद दिलाता है कि प्रकृति में सुंदरता और रणनीति का सही संयोजन होता है। ऐसे ही अविश्वसनीय और जादुई जीवों के लिए बोलो वाह क्या सच है।